दोस्तों, आज मैं जैसे लेके आई हूँ, ये है काढ़ा बोल सकते हो, ब्लैक टी। लेकिन ये बहुत ही टेस्ट में भी अच्छी है और इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। जैसे कोल्ड कफ हो, बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी हो, या आपको वो थोड़ा सा मसाले वाली ब्लैक टी पीने का मन हो तो ज़रूर लें। ये 4 लौंग ली हूँ, छोटी सी दालचीनी, ये काली मिर्च, अदरक है छिली हुई, पैन ली हूँ। इसमें मैं जैसे इतना बड़ा मेरा मग है, इस मग से मैं 2 मग पानी ऐड कर दी हूँ। अब मैं क्या करूँगी, इसको फ्लेम कर दी। नॉर्मल कप से अगर मेज़रमेंट करना चाहते हैं दोस्तों तो ये 3 कप के हिसाब से है। वो बड़ा मग है तो इसलिए मैं 3 बोल दे रही हूँ, 3 कप के हिसाब से। अब मैं इसमें क्या करूँगी, ये बॉयल होने के पानी और अदरक बॉयल होने के टाइम ही दोस्तों क्या करना है, चीनी इस तरीके से तीन चम्मच चीनी। अगर आप चीनी कम पीते हो दोस्तों तो चीनी की क्वांटिटी कम कर दो। 1 कप में 1 चम्मच के हिसाब से मैंने चीनी डाली है। अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक, पिंच ऑफ सॉल्ट, से फ्लेवर भी आएगा, टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है दोस्तों। इस तरीके से जब बॉयल हो जाए दोस्तों, और इस देख सकते हैं कि अदरक का पूरा एक्सट्रैक्ट पानी में आ चुका है। जो ये मैंने कूटा था सारा इसमें बॉयल होने के टाइम डालना है। अब इसको थोड़ा सा पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं, इसे फाइनल टच देना है। इसमें मैं इतनी हाफ स्पून में इसमें चाय की पत्ती डालूंगी। चाय की पत्ती डालने के बाद दोस्तों इसको मैं थोड़ा हाई फ्लेम अप कर रही हूँ। जब देख सकते हैं अच्छे से बॉयल हो गया है। बॉयल होने के बाद दोस्तों इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। आप बहुत अच्छे से इतना नमक और मैं ऐड कर दूंगी। ऐड करने के बाद फिर से एक बार बॉयल देंगे हाई फ्लेम पे। बॉइलिंग के टाइम हमें क्या करना है, सीक्रेट है, लेकिन ये बहुत यमी कर देता है पूरे इस ब्लैक टी का फ्लेवर। अब गैस फ्लेम को बंद होने के बाद हाफ लेमन को इसमें इस तरीके से निचोड़ देना है। और मज़ेदार आपकी ब्लैक टी रेडी है। लेमन टी, इसमें जो लेमन डालते हैं ना दोस्तों, इसमें जो इसकी खुशबू आती है, एक अच्छा फ्लेवर और एक अच्छा कलर देती है। और इसमें टेस्ट के साथ आपको हेल्दी भी है। जिस तरीके से कोरोना स्प्रेड हो रहा है, ये पीजिए, घर पे रहिए, अपना ख्याल रखिए। मैं दिखाती हूँ इसका कलर भी, देखिए इस तरीके से मैं इसको छन्नी से छान रही हूँ। और ये इतना मज़ेदार होता है कि सब लोग बहुत शौक से, बच्चे बड़े सब ड्रिंक इजीली पीते हैं। देख सकते हैं दोस्तों इसका कलर, और अभी भी बची भी है क्योंकि मैंने 3 कप बनाई थी। देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है। ज़रूर मेरी रेसिपी को आप ट्राई करिए दोस्तों। ये ब्लैक टी, लेमन टी और काढ़ा जो भी बोलिए, लेकिन ये बहुत अच्छा होता है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों मेरे चैनल को फटाफट लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।